संबलपुर विपुल परिमाण कोरेक्स सिरप जबत। यह घटना 5 जन को गिरफ्त कर टाउन थाना पुलिस 1117 बोतल कोरेक्स सिरप, गोटे मोटरसाइकेल और 3000 टंका जबत कर साहू कॉलोनी और शनि मंदिर पछपाखे कोरेक्स सिरप बिक्री होता अभियोग होता। दुईटी टीम गठन कर चढ़ाऊ कर टाउन थाना पुलिस। जो साहुपड़ारू से पाखापाखि 601 बोतल एवं जो महानदी पठासी शनि मंदिर पछपटे महानदी खंडी सेठू 516 बोतल करेक्स जबत देला। टोटाल 1117 बोतल से वर्तमान राजेश नाग धरा पड़ी जे कि गोटे ग्रुप्र मेन किंगपिन अच्छा आ कामेश साहा अच्छा से गोटे ग्रुप्र किंगपिन अच्छा। ए संबंध में दुई ग्रुप दुईटी सेपरेट केस कराई।